हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल की फिर से एक नई वीडियो पे। इस समय हम लोग उन्नाव जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे और देख सकते हैं सिग्नल ग्रीन है आगे और ये रहा। और देख सकते हैं कि वंदे भारत 22425 अयोध्या धाम टू आनंद विहार टर्मिनल वंदे भारत एक्सप्रेस उन्नाव जंक्शन से स्किप करती हुई आ रही है। 8 कोच की गाड़ी है, बहुत छोटी गाड़ी है, तुरंत निकल जाती है। ये देखिए, देख सकते हैं कितनी स्पीड में, जितना भी कूड़ा है इसने सब साफ कर दिया प्लेटफॉर्म का।